राम राम सारे भाई ने ट्रैक्टर में कमागुरु में आप सभी का स्वागत है। आज हम आए हुए फतेहाबाद ट्रैक्टर मंडी में। आज हम ट्रैक्टर का मॉडल नंबर और प्राइस के बारे में बताओगे। ये सोनालिका DI 750 ट्रिपल आई है भाई। इसका 2005 मॉडल है। 2,95,000 ट्रैक्टर की कीमत मांग रखी है। फ्रंट के टायर है जो 90% है भाई, और बैक में जो पीछे वाले टायर 100% है। यह ISR 241 है भाई। 2016 मॉडल है। 2,72,000 ट्रैक्टर की कीमत मांग रखी है। बिल्कुल ओके कंडीशन में ट्रैक्टर देख सकते हो आप। स्वराज 744 FE 2008 मॉडल है। 3,20,000 ट्रैक्टर की कीमत मांग रखी है। बिल्कुल ओके कंडीशन में ट्रैक्टर। साथ में बिल्कुल नई छतरी मिलेगी। टायर बिल्कुल नए हैं, फ्रंट और बैक दोनों देख सकते हो भाई। यह ISR 485 है भाई। 2008 मॉडल है। 2,55,000 ट्रैक्टर का प्राइस है भाई। यह सोनालिका DI 60 2009 मॉडल है। 2,80,000 ट्रैक्टर का प्राइस मांग रखा हुआ है। पावर ट्रैक 434 DS प्लस 2014 मॉडल है। 3,25,000 ट्रैक्टर का प्राइस है भाई। बिल्कुल नए टायर है पीछे वाले भाई, बैक के जो हैं। ये फार्म ट्रैक्स 35 चैंपियन 2007 मॉडल। 2,65,000 ट्रैक्टर का प्राइस है। बिल्कुल नए टायर है भाई, फ्रंट में और बैक में। ये लुक है ट्रैक्टर की। अगर किसी भी भाई ने ट्रैक्टर लेना हो तो वीडियो के नीचे कमेंट कर सका है भाई। ये देख सकते हो बिल्कुल बढ़िया कंडीशन में सारे ट्रैक्टर। और ये न्यू लैंड 5500 भाई। 2008 मॉडल है। 2,80,000 ट्रैक्टर का प्राइस है। ये अभी फतेहाबाद मंडी में आया हुआ है, अभी आया भाई ये ट्रैक्टर। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो भाई वीडियो में लाइक करियो, शेयर करियो और चैनल में सब्सक्राइब करियो दोस्तों। धन्यवाद।